हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हमास किचन। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों की रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी बनती है। वो है पोटैटो बॉइल्स। तो चलिए वे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये 1 कप मैंने पानी ले लिया है और ये 3 चम्मच मैं ये जो खाना खाने वाला चम्मच होता है ये मैं इसमें सूजी के ऐड कर रही हूँ। ये 2 चम्मच मैं चावल का आटा इसमें ऐड कर रही हूँ। ये 1 पिंच मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ और अच्छी तरह मैं इसे मिक्स करके साइड पे रख लेती हूँ। 300 ग्राम मैंने आलू ले लिए थे और इनको मैंने बॉयल कर लिया है। अभी मैं इसके साथ, वैसे आप मैश भी कर सकते हैं और इस तरह भी आप कट कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी ये नरम है, इसे जैसे प्रेस करेंगे तो ये अच्छी तरह मैश हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी मैं इसको साइड पे करती हूँ और इसके लिए मसाला तैयार कर लेती हूँ। ये चूल्हा हमने ऑन कर दिए और 2 खाने के चम्मच हम इसमें ऑयल ऐड कर देते हैं। और साथ ही इसमें लहसुन ऐड कर देते हैं 1 बड़ा चम्मच। इसको थोड़ा नरम करना है, ज़्यादा ब्राउन की तरफ नहीं जाना, लेकिन थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेते हैं। इसमें मैं अभी थोड़ा पानी ऐड कर देती हूँ। तो 2 चम्मच पानी ऐड करना है, क्योंकि हमने इसमें अभी स्पाइसेस ऐड करने हैं तो हमारे वो ना जलें। ये 1 छोटा चम्मच मैंने ज़ीरा ले लिया है, ये इसमें ऐड कर देते हैं। 1 चाय का चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे और 1 ही चाय का चम्मच इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। 1/2 चाय का चम्मच इसमें रेड कश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। वैसे ये कड़वी नहीं होती। और 1 चाय का चम्मच हम इसमें धड़ा मिर्च ऐड करेंगे। अभी अच्छी तरह इनको फ्राई कर लेते हैं। ये मैंने 1 रेड मिर्च लेके 1 ग्रीन मिर्च लेके बारीक सी कट कर ली है, ये इसमें ऐड कर देते हैं। अब सूजी जो मैंने भिगो के रखी थी और चावल का आटा वो इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर मैंने पहले ऐड किया था, थोड़ा सा और कर देते हैं कि इसका अच्छा सा कलर आ जाए। अभी अच्छी तरह इसे पका लेते हैं। चूल्हे की आंच मैंने मीडियम लो कर दी है कि अच्छी से ये हमारा जो मिक्सचर है ये तैयार हो जाए। अभी 2 लेमन का मैं इसमें रस ऐड करूँगी। आप अगर ज़्यादा नहीं पसंद करते तो 1 लेमन ज़रूर इसमें ऐड करें। अगर लेमन नहीं है तो आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं सूजी और चावल का आटा काफ़ी ड्राई हो चुका है, लेकिन इसमें चम्मच चलाते रहना है, थोड़ा सा और ड्राई हो जाए तो फिर मैं उतार लेती हूँ। ये देखिए मिक्सचर जो है वो काफ़ी थिक हो चुका है, तो अभी मैं उतार लेती हूँ। ये इस वजह से हमें अच्छी तरह फ्राई करना होता है कि इसका कच्चापन जो है चावल के आटे का और सूजी का ये ख़त्म हो जाए। और मसाले भी अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं, काफ़ी ड्राई हो चुका है। अभी मैं चूल्हा ऑफ करती हूँ, इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ये मिक्सचर हमने इस बॉल में ऐड कर दिया था, अभी थोड़ा ठंडा हो चुका है। तो अभी ये जो पोटैटोस थे ये इसमें ऐड कर देते हैं। और ये थोड़ा सा धनिया है, ये मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। और 4-5 पत्तियां मैंने पुदीने की ले ली थी, वो भी इसमें कट कर ली हैं। अभी अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेते हैं। ये मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है, लेकिन 2 चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर ले लिया है, ये इसमें ऐड करेंगे। 2 चम्मच भर के लेने हैं। ये ऐड करके फिर मैं हाथ के साथ अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेती हूँ। डो हमारी तैयार हो चुकी है। अभी थोड़ा सा ऑयल हाथों पे लगाते हैं और इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। ये देखें, ये इस तरह करके मैं इसे शेप दे रही हूँ। 2-3 शेप्स आपको बताऊंगी कि इस तरह आप शेप दे सकते हो। ये देखें, एक शेप इसकी ये हो गई, ये आप देख सकते हैं। ये थोड़ा सा मिक्सचर लेके इसको बेल लेना है, थोड़ा बारीक बेलना है इस तरह। अभी इसे कट कर लेना है। कट हम किस तरह करेंगे, थोड़ा सा तिरछा कट करना है।
ये हमने साइड पे कर लिया। अभी इस तरह करके कट करना है, ये इस तरह कट करेंगे, फिर इसे उठा लेंगे। ये इस तरह तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, ये इस तरह बेल लेना है इनको। ये सबसे आसान है बनाने। अभी आपने क्या करना है कि साइड से थोड़ा सा कट कर लेना है और अभी आपने ये 1.5 इंच पे आपने ये कट्स लगाने हैं। इसको इस तरह कट्स लगा लें, इस तरह। अभी आपने क्या करना है, अगर चौकोर शेप बनानी है तो आपने इसी को इस तरह कर लेना है। थोड़ा सा इधर से करें, ये ऐसे थोड़ा प्रेस करें तो ये इसकी ये शेप आ जाएगी। और आपने अगर ये इसे गुलाई देनी है तो ये देखें, ये इस तरह आ जाएगी। तो ये आपकी ये शेप तैयार हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं। वैसे मैंने वो तैयार कर ली है, आपको दिखा देती हूँ। ये सब मैंने इस तरह तैयार करनी है। आपने देखा हमने झटपट में कितने सारे स्नैक्स तैयार कर लिए और कुछ हमें बाहर से नहीं मंगवाना पड़ा। ये चीज़ें तो सबके घर में होती हैं। तो अभी इनको फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो अभी इसमें हम एक एक करके ऐड कर देते हैं। जब से ये मैंने ऐड किए हैं तो 1 मिनट हो चुका है। 1 मिनट बाद इसकी साइड चेंज कर लेनी है। फ़ौरन से बिल्कुल चेंज नहीं करनी, वरना ये फट भी सकती हैं। इसे क्रिस्पी बनाने के लिए आपने चूल्हे की आंच जो है मीडियम लो रखनी है। ये देखिए, 1 से 1.5 मिनट में इनकी जो स्किन होती है वो तैयार हो जाती है, मतलब ऊपर से सख्त हो जाती है। फिर आप किसी तरह भी इनकी साइड चेंज कर सकते हैं। ये इसी तरह मैं इनको अच्छी तरह तैयार कर लेती हूँ। 2 से 3 मिनट में ये तैयार हो जाएंगे। और लाइट गोल्डन करने हैं, ज़्यादा इनका कलर डार्क नहीं करना। लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। अभी एक एक करके मैं इनको निकाल लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं, माशाल्लाह कितना प्यारा कलर आया है। इनकी साउंड भी मैं आपको चेक करवा देती हूँ। बहुत क्रिस्पी इस तरह तैयार होते हैं। ये आप देख सकते हैं, माशाल्लाह इतना प्यारा कलर इनका आया है। बहुत क्रिस्पी और क्रंची तैयार हुए हैं। आपने साउंड सुनी इनकी, कितनी प्यारी आवाज़ है। ये दूसरे वाले भी तैयार हो चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लेती हूँ। ये जब भी तैयार करें तो इसमें चावल का आटा ज़रूर ऐड करें। चावल का आटा ऐड करने से ये बहुत क्रिस्पी और क्रंची बनते हैं। और सूजी से इनकी बेंडिंग अच्छी आती है क्योंकि ये टूटते नहीं हैं। आपने देखा, कोई भी इसमें कोई भी नहीं बिखरा, नहीं टूटा। आपको मैंने सब पहले वाले जो फ्राई किए हैं वो भी दिखा दिए, ये भी दिखा रही हूँ। और बहुत ही क्रिस्पी तैयार हुए हैं। हमारे पोटैटो बाइट्स तैयार हैं। माशाल्लाह बहुत टेस्टी बने हैं और बहुत क्रिस्पी बने हैं। मैं आप लोग को इसकी साउंड सुना देती हूँ दोबारा। ये देखें, और अंदर से ये बिल्कुल सॉफ्ट हैं। ये देखें कितने मज़े के बने हैं। अगर हमारे पोटैटो बाइट्स की वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।